www.attableek.com, the reviver of Iman. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحب يعمي ويصم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے قابل عزت و احترام حضرات علماء کرام، دینی بھائیو، دوستو، بزرگو، بالخصوص اپنا وقت فارغ کر کے آنے والے میرے نوجوان بھائیوں، سب سے پہلے تو میں آپ نوجوانوں کو شریعت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ نے آپ میں کون سی صلاحیتیں رکھی، آپ میں کون سی انرجی اور اسپرٹ رکھی ہے، اس کی مختصر سی پہچان کروانا چاہتا ہوں. سچی بات یہ ہے کہ آج کا مسلم نوجوان اپنے مقام کو پہچانے ہوئے ہی نہیں. اگر نوجوان کو اپنا مقام معلوم ہو جائے، اس میں اللہ تعالیٰ کی ودیعت کی ہوئی صلاحیت، اہلیت، لیاقت کا اسے پتہ چل جائے، تو نوجوان کا ذہن اسلام کی خدمت کے لیے خود بخود تیار ہو جائے، اپنا مقصود حیات اسے از خود یاد آ جائے، وہ اپنی زندگی کے ہر لمحے اور ہر گھڑی کے اندر بصیرت کے ساتھ قدم رکھنے والا. اتنی نوجوانی کی قیمتی گھڑیوں کو ضائع کرنے سے ہمارا نوجوان ضرور بچنے والا ہو اگر اسے اپنے مقام کا پتہ. دنیا والوں نے بھی بڑی تحقیقیں کی ہیں اور مختلف رائٹرز، انشا پرداز لوگوں کے مضمونوں میں نوجوانوں کی انرجی، ان کی اسپرٹ، وہ کیا کر سکتے ہیں، اس سلسلے میں مضامین آتے رہتے ہیں. میں تو آپ کو شریعت کے دائرے میں رہ کر آپ کا مقام بتانا چاہتا ہوں، شریعت نے آپ کو کس نگاہ سے دیکھا. دیکھیے، دنیا میں کسی مشن کو پورا کرنا ہو، اپنے نتیجے تک پہنچانا ہو، تو تین چیزوں کی بنیادی ضرورت رہتی ہے. جس مشن میں یہ تین چیزیں موجود ہوں تو وہ مشن کامیاب ہو کر رہتا ہے. دنیا دار الاسباب ہے، اللہ تعالیٰ نے اسباب کے ساتھ نتائج کو جوڑ دیا ہے. اگر ان اسباب کو ہم لوگ اپنائیں گے تو انشاءاللہ نتیجہ ضرور ہاتھ لگے گا. جیسے ایک بھوکا شخص اپنے پیٹ میں لقمے ڈالتا ہے تو اس کا بھوکاپن، گرسنگی ختم ہو جاتی ہے. ایک پیاسا آدمی پانی پیتا ہے تو شکم سیر ہو جاتا ہے، سیراب ہو جاتا ہے. ویسے ان اسباب کو اگر ہم لوگ اپنائیں گے انشاءاللہ، میں نوجوانوں سے اس بات کی امید و توقع بھی رکھوں گا اور اللہ تعالیٰ سے میری دعا بھی ہے کہ انشاءاللہ یہ چیز ہمارے لیے اگلا قدم بھرنے میں بڑی رہنما ثابت ہوگی. میرے نوجوانوں، تین چیزیں بڑی اہم ہیں کسی بھی مشن کو پروان چڑھانے کے لیے، منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے، کامیاب بنانے کے لیے. سب سے پہلے تو جذبات، جوش، ولولہ، یہ بنیادی چیز ہے. اگر کسی مشن کے اندر حصہ لینے والے لوگ جذبات کے اعتبار سے سرد اور ٹھنڈے ہوں تو یہ مشن زیادہ چل نہیں سکتا. وقتی طور پر شاید اس کا ابھار بہت معلوم ہو، لیکن بہت مختصر سے وقت میں وہ جس تیزی سے ابھرا تھا اس سے زیادہ تیزی سے فرو ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. جوش، ولولہ، یہ سب سے بنیادی چیز جس کو ہم لوگ جذبات کہتے ہیں، لاگنی سے ہم لوگ گجراتی میں جس کو تعبیر کر سکتے ہیں.
دوسرے نمبر پر عقل کی طاقت و قوت. اگر انسان میں فقط جذبہ ہی جذبہ ہو اور عقل کی پشپنا ہی نہ ہو اس کے پیچھے, تو اس سے بڑی توقع نہیں رکھی جا سکتی. یہاں رک کر میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں گا کہ اللہ نے مرد اور عورت میں ایک فرق فرمایا. مرد کو عقل کے اعتبار سے کامل بنایا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان رسالت سے یہ بات ہم کو پہنچی ہے کہ عورتوں میں عقل ناقص رہتی ہے, کم رہتی ہے مرد کے مقابل. میں تھوڑا سا آپ کا مقام دکھانے کے لیے یہ چیزیں تھوڑی تفصیل سے ذکر کروں گا. آپ کو اگر سفید پٹے کی اہمیت جاننا ہو تو بازو میں کالا پٹا لگانا پڑے, تب سفیدی کی اہمیت نکل کر سامنے آتی. خواتین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقل کے اعتبار سے مردوں کے مقابل اللہ تعالیٰ نے ان کو تھوڑا سا ڈاؤن رکھا ہے. یہ اللہ کی خلقت ہے, کسی نے درخواست نہیں کی تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے یہ نظام قائم فرمایا ہے. آخر مرد کو مرد ہونا ہے اور عورت کو عورت بھی تو ہونا ہے, تو کچھ تفاوت بھی تو صلاحیت و جذبات میں ہوں گے. عورتوں میں عقل ناقص ہے, اسی کا نتیجہ ہے کہ عورتیں دل سے زیادہ کام لیتی ہیں عقل کے مقابلے میں. عورتوں میں جذبات بہت, آپ نے نہیں دیکھا ہوگا بلکہ ہر آدمی کو اس کا تجربہ ہوگا کہ جب بھی کوئی ایموشنل بات ہوتی ہے تو مرد سے زیادہ عورت کے آنسو پہلے نکلتے ہیں اور زیادہ نکلتے ہیں. یہ جذبات کی بات ہے, مرد دیر سے روتا. میں جب پٹنہ پڑھنے گیا تھا تو ہمارے قاضی صاحب نے مجھ کو ایک خاص نصیحت فرمائی تھی کہ عورتوں کے رونے کا اعتبار مت کرنا ورنہ ہر فیصلہ عورت کے حق میں جائے گا. بہت پتے کی چیز تھی, اگر آپ ڈیپ سے دیکھیں تو انہوں نے بہت پتے کی بات ذکر فرمائی تھی. مرد کا قصور یہ ہے کہ وہ بیچارہ رو کر نہیں بول سکتا, اور یہ چیز سچ ہے اپنی جگہ. بہرحال عورتوں میں جذبات غالب رہتے ہیں, اور یہ جذبات کا تعلق دل سے, سوچنا غور و فکر یہ عقل سے تعلق رکھتا ہے. اسی لیے عورتوں میں جذبات مقدم, وہ پہلے دل سے کام لیتی ہے بعد میں عقل رہتی ہے. یہی وجہ ہے کہ شریعت نے عورتوں کے ہاتھ میں طلاق کی لگام نہیں دی ہے. بہت سی حکمتیں ہیں, ایک بنیادی حکمت یہ ہے کہ جذبات پر اگر ڈیپینڈ رکھا جاتا طلاق کا تو شاید کوئی گھر باقی بچتا. اللہ تعالیٰ نے نظام کا, آج لوگوں کو اعتراض ہے کہ مرد اور عورت جب ایک ایگریمنٹ میں ایکول ہیں تو پھر مرد کے ہاتھ ہی میں طلاق کی لگام کیوں. ان عقل کے ناہنجاروں کو پتا نہیں کہ جس خالق نے ہمارے درون کی نفسیات پیدا کی ہے اسی نے یہ نظام قائم فرمایا. اگر نظام الٹا ہوتا تو الٹا نظام قیامت کی علامت ہے. جس دن سورج بجائے مشرق سے مغرب سے نکلے گا تو وہ قیامت کی بڑی علامت ہوگی. نظام کا منقلب ہو جانا, الٹا ہو جانا, یہ چیز کو ختم کر کے رکھ دیتا ہے. دنیا اپنی بساط پر باقی نہیں رہتی. بہرحال مرد عقل کو مقدم رکھتا ہے اور جذبات پیچھے رہتے ہیں. تو سب سے پہلی چیز ہے کسی مشن کو پورا کرنے کے لیے جذبات, جوش اور ولولہ. دوسرے نمبر کے اوپر عقل. جذبات کے پیچھے اگر عقل کی رہنمائی نہ ہو تو وہ بڑے بہاؤ کے ساتھ جس جگہ جگہ ملی اس طرف کو چل پڑیں گے. وہ مشن بھی ناکامیاب ہے جو صرف جذبات پر مبنی ہو, اور وہ بھی جو صرف عقل پر مبنی ہو. تیسرے نمبر پر انسان کے پاس جذبات ہے, جوش ہے, ولولہ ہے, عقل کی رہنمائی بھی اسے حاصل ہے, مگر اس کو نافذ کرنے کے لیے طاقت و قوت نہیں ہے, تو یہ بھی بے دست و پا اور بے یار و مددگار مشن ہے. تین چیزیں, سب سے پہلے نمبر پر جذبات, جوش و ولولہ, دوسرے نمبر پر عقل کی پشپناہی, اور تیسرے نمبر پر طاقت, بدنی قوت اور جسمانی طاقت. یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں. اب کسی مشن کی کامیابی کے لیے آپ نے تین عوامل, تین بنیادی چیزیں جب دیکھ لی تو اب ادھر آئیے. انسان کی زندگی میں تین طبقے آتے ہیں, بچپنا, جوانی اور بڑھاپا. آپ نے کبھی سوچا کہ ان تینوں زمانوں میں بنیادی فرق کیا ہے؟ ایک طرف آپ رکھیے بچپنے اور بڑھاپے کو, اور دوسری طرف رکھیے نوجوانی کو. اگر ان کے درمیان میں آپ فرق کرنا چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نوجوان میں خون گرم رہتا ہے, اس کے جذبات بہت عالی رہتے ہیں. نوجوان کے عقل کی قوت بھی ایک گونا پنپتی ہے, پھلتی ہے, پھولتی ہے, اس کے ابھرنے کا موقع ہوا کرتا ہے.
इसलिए जज्बात के साथ अक्ल की मिलावट और आमेजिश का यही जमाना है नौजवानी। और तीसरे नंबर पर उनको मुआशरे में, समाज में, प्रैक्टिकल जिंदगी में, जमीनी हकाइक में जारी करने के लिए जो ताकत है वो भी बचपने में बच्चे के पास नहीं होती, बुढ़ापे में बूढ़े के पास नहीं होती, वो नौजवान के पास होती है। आप बड़ी आसानी से इसका अंदाजा लगा सकेंगे कि दुनियावी मिशन हो या उखरवी, उसको पूरा करने के लिए जो तीन सलाहियतें किसी मिशन में होना जरूरी है, नौजवान में भरपूर बअतम में वजूह मौजूद है, पूरे पूरी मौजूद है। आप देखिए नौजवान जज्बात के एतबार से दूसरों के मुकाबले में बहुत आगे। अक्ल ये भी बूढ़ों के अंदर एक तजर्बे की अक्ल होती है लेकिन जज्बात की आमेजिश से खाली रहती है, नौजवान में ये चीज रहती है। और तीसरे नंबर के ऊपर कुव्वत और ताकत, किसी मिसाल की, किसी दलील की जरूरत नहीं, बच्चे के मुकाबिल जवान मजबूत होता है, बूढ़े के मुकाबिल जवान मजबूत होता है। यही वजह है कि हक की ताकत हो या बातिल की ताकत हो, सबकी मेहनतों का मरकज हमेशा से नौजवान रहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने दौरे रिसालत के अंदर जिन पर बहुत मेहनत की वो नौजवानों का तबका था। और यही वजह है कि नौजवान बयक वक्त जहां अपनी जवानी रखता था इस्लाम में भी उसकी खिदमात सबसे ज्यादा से ज्यादा थी, आगे से आगे थी। बातिल ताकतों की भी ज्यादा मेहनत नौजवानों पर रही है और वजह उसकी यही है कि भरपूर इन सलाहियतों का फायदा उठाना है तो आपको नौजवानों ही को पकड़ना पड़ेगा। ये अगर किसी मिशन को लेकर खड़े हो गए तो दुनिया में जैसे खाने की वजह से पेट भरता है, पीने की वजह से सैराबी हासिल होती है, उस मिशन में भी कामयाबी तकरीबन यकीनी है। मेरे भाइयों, खुसूसन नौजवानों से मैं कहूंगा कि आप अपने मकाम को पहचानो। मैं इस वक्त मुस्लिम नौजवान हूं, अल्लाह ताला ने मेरे अंदर अक्ल की भी ताकत रखी है, जज्बात भी रखे हैं और अपने बदन के एतबार से, डील डोल के एतबार से, अपनी फिटनेस के एतबार से बूढ़े और बच्चे के मुकाबले में ज्यादा कर सकता हूं। यही वजह है कि इस वक्त पूरी दुनिया का दर्द सर एक मसला बना हुआ है, टीनएजर्स के क्राइम। टीनएजर्स 13 से लेकर 19 तक की उम्र के जो बच्चे रहते हैं उनके क्राइम ने दुनिया को परेशान कर रखा है। कोई मुल्क नहीं जिसके अंदर इन बच्चों के क्राइम और जराइम उसकी वजह से जो है मुल्क परेशान ना हो, अफराद और घर और बस्ती और आबादी नहीं, मुल्क परेशान है। हमारे यहां पिछले चंद सालों में एक मरतबा यूके से बाकायदा एक वफद आया था, मुसलमान भी थे उसमें बहुत सारे, तो मुख्तलिफ मदारिस में वो घूम रहे थे और उनके आने का मकसद ये था। उन्होंने बताया कि हमारे यहां जेलों में नौजवानों की एक बड़ी तादाद पड़ी हुई और उनके अंदर ये क्राइम बढ़ते जा रहे हैं, जुर्म बढ़ते जा रहे हैं, नौजवानी के जोश और बहाव के अंदर नौजवानों में गुनाहों की कसरत होती जा रही है, रेप बहुत आम है, दूसरों को माली एतबार से नुकसान पहुंचाना, धोखा दही, झूठ बोलना, हुकूमत के खिलाफ क्राइम करना बहुत है। तो हमारी हुकूमत ने मुख्तलिफ वफद कायम किए हैं जो अलग अलग मुल्कों में मुख्तलिफ कम्युनिटी और मजहब वालों के पास भेजे हैं कि तुम्हारे यहां अगर इनको दुरुस्तगी पर लाने के लिए कोई इलाज हो तो आप लोग मुख्तलिफ जगहों से इसे जमा करो, क्रिश्चियनों से मिले, यहूदियों से, मुसलमानों से मिले, अलग अलग इदारों में जाकर इन्होंने जो है अपने इस दर्द का इजहार किया। आप समझ सकते हैं कि कोई घर और बस्ती परेशान नहीं है, मुल्क परेशान है। और सच्ची बात भी यही है कि 13 साल की उम्र से लेकर 19 साल की उम्र अगर किसी की संभल गई तो इंशाअल्लाह बाद में तो कुछ ना कुछ समझ आ जाती है, इसमें उसे तमीज नहीं रहती बहुत ज्यादा, इसकी इंशाअल्लाह जिंदगी संभल गई। अलबत्ता नौजवानी का यह तबका 15 से लेकर हमारी शरीयत के एतबार से हम लोग देखें 40 साल तक का ये जो अरसा है, 25 साल, इनमें नौजवानी की सलाहियत उभरती है, अक्ल भी पनपती है, जज्बात भी आगे बढ़ते हैं। अगर इस उम्र में नौजवान को कोई सही रहनुमाई मिल गई तो ये नौजवान अपनी पूरी जिंदगी का कामयाब नौजवान होगा। और इस अरसे में 25 साल के इस वक्त के अंदर अगर नौजवान भटक गया
तो पूरी जिंदगी वो जो है एक मर्तबा दाव पर लगा कर आता है। आप देख लीजिए हमारे खुद के अपने मुआशरे में देख लीजिए, 40 साल की उम्र में इंसान की अक्ल में ठहराव आ जाता है, जमाव आ जाता है, तसब्बुत आ जाता है, फिर उसमें वो उतावल नहीं होती, ताजील नहीं होती, हड़बड़ाहट नहीं होती, सटपटाहट नहीं होती। यही वजह है 40 साल की उम्र को अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाने के लिए तय फरमाया, मगर यही 15 साल की उम्र से लेकर 40 साल तक की उम्र ये बच्चा ये नौजवान अगर किसी की सही रहनुमाई में गुजारे, अल्लाह की जात से बड़ी उम्मीद है इंशाअल्लाह ये नौजवान अपने अगले सारे मरहलों में कामयाब होता जाएगा। इससे मुआशरे में पूरी दुनिया के चप्पे चप्पे में खैर फैलेगी, और अगर ये बिगड़ गई उम्र तो फिर ये कितने शुरूर फैला सकता है, इससे दुनिया अपने बुरे मकसद में आगे कितना काम निकाल सकती है कोई नहीं कह सकता, क्योंकि तीनों ताकतें बातिल के हाथ में आ गई। बैक वक्त वो जज्बात से काम लेकर मुआशरती सारी अकदार को और अखलाक की सारी चीजों को मिटा भी सकते हैं। इसकी अक्ल को गलत जगह के ऊपर लगाकर ऐसी ऐसी स्कीमें कायम कर सकते हैं जो हम में से बहुत से लोगों के जहनों दिमाग में दूर दूर तक नहीं, और इनकी जाहिरी ताकत से ये दुनियावी जाहिरी मादी फसाद भी मचा सकते हैं। मेरे भाइयों, जरूरत इसकी है कि हम लोग नौजवान मुसलमान होकर सही रहनुमा अपने लिए इस उम्र में बिलखुसूस कायम करें, और इस्लाम से बढ़कर हमारा सही रहनुमा और कौन हो सकता है। मैं जवानों को कहूंगा, अगर हम में से कोई नौजवान अपनी जवानी को ठिकाने लगाना चाहता है, सही और इस्तकामत की राह के ऊपर लाकर इस्लाम की खिदमत करना चाहता है, मैं थोड़ा आगे बढ़कर कहूंगा अपने रब का प्यारा और चहीता होना चाहता है, तो अपने आप को वो इस्लाम के हवाले कर दे। मैं ये ताबीर बहुत सोच समझकर आपको बता रहा हूं, अपने आप को इस्लाम के हवाले कर दो, ऐसे जैसे मैयत गुसल देने वाले के हवाले की जाती। आपने देखा होगा मैयत को हम लोग तख्ते के ऊपर गुसल के लिए लिटाते हैं, तो जौन सी करवट गुसल देने वाला उसको फेरता है, कभी एतराज किए बगैर वो घूम जाता है। ऐसे अपने आप को हवाला कर दीजिए। नौजवान में अगर ये ताकत पैदा हो जाए, ये जज्बा पैदा हो जाए कि मेरी शरीयत जो भी मेरे लिए हुक्म करेगी, सर आंखों पर, मेरा अल्लाह कहता है, मेरे जज्बात जबा, मेरी सारी सोच कुर्बान, और मेरी अपनी चाहतें और ख्वाहिशात मेरे पांव तले मैंने रौंद दी, मेरे रब के हुक्म के ऊपर मैंने सब कुर्बान कर दिया। ये अगर नौजवान में जज्बा आ जाए, मैं आपको सच कहता हूं, ये जो डर का और खौफ का माहौल है, आनन फानन हमारी बालादस्ती से बदल जाए, तब मुसलमानों के हाथ के अंदर एक वो पावर होगा जो सहाबा में था, और दूर रहकर भी कैसर और किसरा की बड़ी बड़ी ताकतें जो थीं वो लरसती थीं, कपकपाती थीं। आज हमारे नौजवानों की इन सलाहियतों को, सच कहता हूं, किडनैप कर दिया गया, अगवा कर दिया गया, छीन लिया गया, बस अपने हाथ में लेकर हमारे नौजवानों को बोदा कर दिया, कमजोर कर दिया गया, तो बावजूद शेर होने के अंदर से वो खोखले हैं, अब किसी को डर नहीं है हमारा। चाहिए कि हम लोग अपने आप को इस्लाम के हवाले करें। आपने नहीं देखा कैसर और किसरा वहां बैठते हुए लरसते थे। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक मरतबा उस वक्त का नौजवान पहलवान यज़दजर जो है वो आया, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला को ढूंढते हुए, पहलवान था, यूं कहो आज के जमाने में वो बहुत बड़ा बॉक्सर था, आया, उमर कहां है? तो लोगों ने बताया मस्जिद में होंगे, वो गया मस्जिद में, तो हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु अपना कपड़ा ऊपर की चादर निकालकर आराम कर रहे थे, लेट रहे थे। यज़दजर्द की नजर हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु पर पड़ी तो नींद की हालत में ये पहलवान लरजने लगा उस जगह। मैं पूछता हूं, ये तो बेदार भी नहीं थे अभी, आखिर कौन सी कुव्वत इसे लरजा रही थी? इसके पास फिटनेस था, ताकत थी, पहलवान था, आखिर उसको डरने की क्या जरूरत थी? मुझे बताइए किस चीज ने इसे डराया? वही अपने आप को इस्लाम और ईमान के हवाले कर देने, और इस्लाम की पुष्पनाही की बुनियाद पर बावजूद नींद में होने के भी बेदार लोग उनसे डरा करते थे। आप नौजवानों में
یہ طاقت اگر ابھر جائے کہ میری شریعت کو میں اپنے آپ کو ایسے حوالے کر دوں جس طرح کے ایک مردہ اپنے آپ کو غسل دینے والے کے حوالے کر دیتا ہے، اسی کو تسلیم کہا جاتا ہے، اسی کو میں تعبیر کر رہا ہوں، اپنے آپ کو حوالہ کر دو، ہمارے جی کو بھائے نہ بھائے، میری شریعت کا حکم، میرے رب کا حکم، میرے رب کی چاہت، میں اپنی چاہت کو اس پر قربان کر دیتا ہوں، پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ تمہارے واسطے سے پوری عالم کے اندر خرابیوں کو کیسے مٹاتے ہیں، بھلائیوں کو کیسے پھیلاتے ہیں، اور تمہاری نوجوانی کو رب تعالیٰ کیسے قبول فرما لیتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایمان والو اللہ تعالیٰ کے لیے عدل و انصاف کو قائم کرو اور تھامے رہو، اللہ کے لیے ہر گھڑی گواہ بن کر چلو پھرو اٹھو بیٹھو، ہر گھڑی تمہاری اللہ کا شاہد ہونے کی حیثیت سے گزرے، تمہارے خلاف اگر شریعت کا حکم ہو تو بھی مانو، تمہارے والدین کے خلاف کوئی شریعت کا حکم آوے تو بھی آنکھ بند کر کے مانو، رشتہ داروں کے خلاف کوئی شریعت حکم کرے، میری رشتہ داری دو نمبر پر، رب تعالیٰ پہلے نمبر پر۔ میرے بھائیو یہ جذبہ نوجوانوں میں پیدا ہونا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں اس کے مقابل ہمارے نوجوانوں کے جذبات کو کہاں جو ہے موڑا جا رہا ہے۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا ایک سلوگن ہمارے ہندوستان میں جو ہے بہت مشہور کر دیا گیا ہے، انڈیا فرسٹ۔ آپ میں سے بھی بہت سے لوگ سنتے ہوں گے اور میں امید رکھتا ہوں آپ میں سے جو ہے اس کو کوئی بولتا نہ ہو۔ انڈیا فرسٹ کا مطلب کیا ہے؟ اس سے کوئی بھی جذبہ، کوئی اصول، کوئی آئین ٹکرائے گا تو میں پہلے جو ہے اس کو پردھانیت دوں گا، باقی ساری چیزیں بعد میں۔ مسلمان بول سکتا ہے اس چیز کو، میرا ملک ہے، مجھے محبت ہے، لیکن میری شریعت سے، میرے رب سے سب سے زیادہ مجھ کو پیار ہے، میرا رب پہلا، سب بعد میں۔ اس جذبے کے تحت یہ باقاعدہ ایک چیز ذہنوں میں ڈالی جا رہی ہے، اسی لیے بعض نوجوان بیچارے اپنی ناہنجاری نادانی کی وجہ سے جب ملک کا آئین شریعت سے ٹکراتا ہے تو پھر مصلحت کے لبادے میں وہ ملک کے قاعدے کو مقدم رکھنے جاتا ہے۔ شریعت میں یہ ہے، لیکن وہ بہت پرانی شریعت تھی، آج کے دور کے اندر الیعوذ باللہ بعض مسلمان کہتے ہیں کہ یہ آئین اور اصول جو بنا ہے وہی جو ہے زیادہ چلنے والا، یہ اسی مینٹالٹی کا نتیجہ ہے جو ہمارے ذہنوں میں بھری گئی ہے بار بار۔ میرے بھائیوں ادھر سے بھی محنت ہو رہی ہے باقاعدہ، شریعت بھی چاہتی ہے کہ اپنے آپ کو حوالے کر دو۔ شریعت کہتی ہے وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، اپنی ذات شریعت کو جس نے حوالے کر دی بہت مضبوط کڑا اس نے تھام لیا۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کا ایک مقولہ اس سے پہلے شاید آپ نے سنا ہو، حضرت فرماتے ہیں کہ مسلمانوں میں اگر دو چیز آ جائے تو پوری دنیا کی کوئی طاقت ان کا بال بھی کا نہیں کر سکتی، ایک تو دینداری کو اپنے آپ کو حوالے کر دینے کا جذبہ، اور دوسرے نمبر پر اچھی ترتیب اور اسلامی سسٹم و نظم کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کا سلیقہ۔ یہ دو چیزیں آ جائیں تو سپر پاور طاقتیں بیکار ہیں ان کے سامنے۔ میرے نوجوانوں چاہیے کہ ہم لوگ اپنی نوجوانی کو اللہ کے دین کی خدمت کے حوالے کریں۔ اب تھوڑا سا آگے بڑھا کر آپ کو لے جاتا ہوں، آپ کو معلوم ہے آپ کی نوجوانی کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے، موڑنے کے لیے کون سی راہ سے محنتیں ہو رہی ہے۔ انسان میں اللہ تعالیٰ نے شہوت رکھی ہے، شہوت پھر دو قسم پر ہے، ایک شہوت بطن اور ایک شہوت فرج، یعنی انسان کو کھانے پینے کی جو ضرورت ہے وہ شہوت بطن کہلاتی ہے، اوڑھنے بچھونے رہنے وغیرہ کی جو ضرورتیں ہیں وہ اسی کے ماتحت پڑتی ہے، اور دوسری ہے شرمگاہ کی شہوت۔ آپ جانتے ہیں نوجوان کا خون گرم ہے، ساری ہی چیزوں میں جب پنپنا ہے، پھلنا ہے، پھولنا ہے، آگے بڑھنا ہے، تو شہوت کے اندر بھی نوجوان بچے سے اور بوڑھے سے جو ہے آگے بڑھا ہوا ہوگا، اس کی شہوت بطن ان دونوں جماعتوں کے مقابل میں زیادہ، اسی لیے نوجوان زیادہ کھاتا ہے بچے سے بھی اور جو ہے بوڑھے سے بھی، دونوں کے مقابل زیادہ اسی لیے کھاتا ہے کہ اس میں یہ شہوت ابھی پنپ رہی ہے، سلگ رہی ہے، اور اسی طرح شہوت فرج شرمگاہ کی جو شہوت ہے، اصل یہ نوجوانی ہی کے دور میں ہوتی ہے، بچہ اس سے عاجز، بوڑھا اپنی عمر پورا کر کے جو ہے ایسے مرحلے میں داخل ہو چکا کہ اس میں یہ طاقت شاید و باید باقی یا کمزور درجے کی باقی۔ انسان کے اندر نوجوانی میں اللہ تعالیٰ نے یہ شہوت رکھی ہے، شہوت بطن اور شہوت فرج،
अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वास्ते से इन दोनों शहवतों को बैलेंस करने, एतदाल पर रखने के लिए इतनी तालीमात अता फरमाई कि अगर कोई नौजवान इन तालीमात को फॉलो करता है, इन तालीमात की पैरवी करता है, तो इंशाअल्लाह ये दोनों ताकतें ठिकाने लग जाती हैं, भटकने से, गिरने से, इधर उधर बह जाने से बच जाती है। और अगर अपने आप को उसने हवाला नहीं किया, दुनिया वाले जान चुके हैं कि इन दोनों चीजों पर मेहनत करने के नतीजे में किसी नौजवान को हमारे हाथ का खिलौना बनाया जा सकता है। मैं आप नौजवानों को कहूंगा कि इस्लाम की तालीमात का मुताला सिर्फ हम मुसलमान ही नहीं करते, हमसे ज्यादा वो करते हैं। उनके दिलो दिमाग के अंदर दुश्मनान इस्लाम के प्रोग्रामों में यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जिन चीजों को फितने का जरिया बताया है, उन चीजों को मुसलमानों में आम करो। हम लोग फितनों से बचने के लिए मुताला करते हैं और वो उन फितनों को फैलाएं ताकि उनका मिशन और कामयाब हो, इस्लाम अलियाज़ु बिल्लाह और पस्पा हो, कमजोर हो, और दुश्मनान की ताकतें मजबूत हों। इन दो शोबों से सारी मेहनतें हो रही है। आपकी जरूरियात पूरा करने के लिए जो सोर्सेस हैं, पैसों के आने के, चीजों और मालो मता के खरीदने और हासिल करने के, उन पर तकरीबन ये लोग काबू पाना चाहते हैं। और मुझे माफ करें, दुनिया का नक्शा थोड़ा ऊपर जाकर देखो तो ऐसा मालूम होता है कि इन्होंने इन सोर्सेस को दबोच लिया है, बहुत सारे सोर्सेस के ऊपर, बहुत सारे ऐसे सरचश्मों के ऊपर जहां से इंसान के पास पैसा आता है, तकरीबन इन लोगों ने काबू पाया है। वो चाहते हैं कि मुसलमान की ये शहवत एक तरफ हम उभारें। चुनांचे आपने देखा कितनी फ्रेंचाइज खुल चुकी है दुनिया के अंदर, चटखारे हैं मुख्तलिफ किस्म की चीजों के। एक तरफ एडवर्टाइज वगैरह के जरिए से इसे खूब सुलगाया गया और दूसरी तरफ वो सोर्सेस आम किए गए जहां से पैसा बड़ी सहूलत से आ जाता है और जहां रिस्क कम, जोखिम कम और पैसे की फरावानी ज्यादा, दोनों तरफ से सुलगाया गया। अब एक नौजवान को जब जुबान का चटखारा लग गया इन सब चीजों का, तो उसका दायरे जरूरत बहुत वसी हो गया और आने वाले पैसों का सोर्स भी कम और उसकी मकदार और क्वांटिटी भी कम। अब इतने पैसों में इतनी जरूरियात कैसे पूरी होगी? चारों नाचार ये मुसलमान तिजारत के रास्ते से बाहर निकलकर सूद का और इंटरेस्ट का रास्ता अपनाएगा। उसके जहन में यह डाला गया कि तिजारत में 100 रुपये डालोगे तो मुमकिन है शाम को 120 हो जाए, लेकिन इसका भी भरपूर इम्कान है कि वो नीचे जाकर 80 हो जाए, लॉस जाए तो आपको। इसके मुकाबले में तुम अगर किसी को सूद पर पैसा देते हो 100 रुपया, तो इसको 120 ही होने हैं, तुम्हारे 100 भी सेफ और ऊपर से 20 का नफा। शरीयत इसी को ना कहती है कि ये चीज अगर चल पड़ी तो वक्ती तौर पर शायद तुमको बहुत अच्छा लगे, लेकिन तुम्हारे सारे माल को, तुम्हारे तुम्हारी पूरी जिंदगी को, उम्र को ये ले डूबने वाली चीज है। हमारे रब ने जो सिस्टम कायम किया है उससे हट के आज दुनिया चलने लगी है। आप देख लो, इकोनॉमी जो इस दुनिया का असल मेहनत का मरकज है, सबसे ज्यादा नाकामयाब वो इकोनॉमी में। क्यों खुदकुशियां हो रही है? क्यों आज मुल्कों के देवालिये निकल रहे हैं? बड़े बड़े मुल्क जिनको अपनी चौधराहट के ऊपर फख्र है, उन लोगों को जो है बिल्कुल दहलीज पर लाकर खड़ा कर दिया गया है कि एक कदम चला जावे तो इनका भी देवालिया हो जाए। तुमको जिस सिस्टम के ऊपर, जिस इकोनॉमिक और माशियाती तर्ज के ऊपर फख्र है, वो इतना नाकामयाब कि दुनिया का एक बहुत बड़ा तबका जो है वो गुर्बत का शिकार और मस्कनत का शिकार, बुनियादी जरूरतें भी नहीं मिल रही है। खुद हिंदुस्तान में आप देख लो कितने लोग हैं कि जिनके पास जो है बुनियादी जरूरतों के लिए नहीं है। हमारे हिंदुस्तान में होने वाली खुदकुशियों की बुनियाद ही यह है कि एक मर्तबा बहुत ज्यादा जरूरत की चीजें बेवजह ले लेने के बाद चुका न सकने की वजह से, अपना पैसों का दायरा तंग पड़ने की वजह से भी आखिर वो खुदकुशी का रास्ता लेते हैं। यह है इकोनॉमिक सिस्टम। मैं आपको कहता हूं यह बेबरकती और नहुसत है सूद की। नौजवानों को मैं कहूंगा, मेरे पास ऐसी जाती तौर पर मैं मिसालें जानता हूं जिनकी पीढ़ियों से वो करोड़पति थे, लेकिन इनकी इस वक्त की नस्ल सूद में पड़ी। मुझे वहां के लोगों ने बताया, इतने मकरूज हो गए वो लोग कि आज रोड पर आ गए हैं, उनके पास रहने के अपने घर नहीं है। हमारे रब ने बहुत सच कहा था, यमहकुल्लाहु रिबा, मैं तो मिटा के रहूंगा सूद को,
तुम्हारे जिस पैसे के साथ सूद मिल गया, इंटरेस्ट मिल गया, वक्ती तौर पर शायद तुमको बहुत अच्छा लगे, लेकिन एक दिन देखोगे तुम सिफर हो जाओगे, जीरो हो जाओगे। अल्लाह बचाए मुसलमानों को। लेकिन ये रास्ता आसान बहुत है, आपका पैसा सेफ, 100 रुपये में कोई लॉस नहीं, सामने वाले को 100 भी चुकाने हैं और मुफ्त के 20-20 रुपये जब तक वो 100 नहीं चुकावेगा मिल रहे हैं। इसीलिए शरीयत ने ना कहा कि भाई हर चमकने वाली चीज सोना नहीं हुआ करती, इसके आखिर को भी देखा करो। बहरहाल नौजवानों को मैं कहूंगा कि आपको फांसने के लिए सूदी स्कीमें लाई जा रही है, आप हरगिज उनको टच मत कीजिए, आपकी जवानी जो है पिघल जाएगी पूरी इसके अंदर। फाइनेंस के जितने भी सिस्टम है, क्रेडिट कार्ड की सिस्टम है, आप देख लीजिए। लोग कहते हैं कि हम लोग जब क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो हमारे दिल में यकीन होता है कि हम कभी भी कोई हफ्ता चुकेंगे नहीं। लेकिन मैं तो आपको यह कहना चाहता हूं, आप जिस वक्त टेबल पर बैठते हैं शर्त तो करते हैं ना उनके साथ कि मैं चुका तो पेनल्टी भरूंगा। ये क्या चीज है, पेनल्टी शरीयत के कौन से खाते में पड़ती है? अरे इन लोगों को डायरेक्ट सूद लेने में शर्म आती है तो पेनल्टी के नाम से ये सूद ले रहे हैं आपसे। अभी ताजा तरीन रिपोर्ट है, मेरे एक दोस्त ने मुझको बताया कि ये बैंकिंग सिस्टम जितना भी है उनकी सारी तनख्वाहें, उनके ऑफिसों की सारी उजरतें, ये सब निकलती है पेनल्टी के रास्ते से। हम लोग कहते हैं कि हम तो भर देंगे, लेकिन पेनल्टी में घरों के घर चले जाते हैं उनके हाथ में, कारों की कारें चली जाती हैं, यहीं से उनकी तनख्वाहें निकल रही है। इसलिए गलत है कि ये तो हम जो है अपना पैसा सेव करने के लिए इस चीज को अपनाए हुए हैं, ये मुस्तकिल सूदी निजाम है। फाइनेंस की रास्तों से जो आ रही है चीज ने, सहूलत बहुत है, आपको कैश में जितने में मिलता है उतने में ही उधार में वो चीज मिल जाती है। लेकिन मेरे भाइयों, अगर कोई खराबी ना होती इसमें, दुनिया की मोहब्बत से दिल में भर, दुनिया की मोहब्बत के दिल में भर जाने की एक ही खराबी होती तो काफी था। ये जो खुदकुशियां हो रही है, हमारे एक साथी ने मुझको बताया, मोटा वराछा के इर्द गिर्द बहुत सारे काठियावाड़ी लोग रहते हैं, वहां बड़े बड़े अपार्टमेंट हैं, आप लोगों को भी जाने का इत्तेफाक हुआ होगा। मुझे उसने बताया कि यहां के लोगों में खुदकुशी का रवाज बहुत है, तकरीबन हर दिन किसी न किसी अपार्टमेंट के अंदर खुदकुशी, कभी कभी एक आदमी की, कभी पूरे खानदान और फैमिली की खुदकुशी की खबरें आती रहती हैं। हालांकि बहुत बड़े माले तुजार लोग हैं, इनके बड़े बड़े जो है फैक्ट्रियां कंपनियां हैं, क्यों आखिर ये लोग जो है खुदकुशियां करते हैं? बहुत बुनियादी चीज यही फाइनेंस का निजाम है। अब इंसान को मालूम है कि मेरे पास पैसा नहीं है, अगर ये फाइनेंस का और क्रेडिट कार्ड का निजाम ना होता तो इंसान सोचता कि मेरी जितनी चादर है उतने ही पांव पसारूं, कोई इंतजाम ही नहीं है कि मैं चीज खरीद सकूं। दूसरे नंबर पर अगर फाइनेंस में जाता है, भाई पैसा नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तुम देना अपने हफ्ते महीने के बाद देना है तुमको, और एक महीने में नहीं चुकाना है, 12 महीने के अंदर तुमको चुकाना है, तो आगे बढ़ो। चनांचे ये मर्द आगे बढ़ता है, चीजें बेजरूरत की भी अपने घर के अंदर चुका देंगे, इस भरम में लाकर जमा कर देता है, फिर कहीं बीच में तंगी का माहौल आ जाता है तो सारे सोर्सेस जाम, आप पैसा ला नहीं सकते के दे सके, अब सूद का बढ़ना, पेनल्टी का चढ़ना शुरू होता है और लागत से ज्यादा खपत हो जाती है। तो ये इंसान जीक में आकर ना बाहर सुकून, ना घर में सुकून, ना अपनों में, ना बेगानों में, बिलाखिर सुसाइड और जो है खुदकुशी का रास्ता लेता। क्या जरूरत थी, कितनी खुशहाल जिंदगी चल रही थी जब हमारी जरूरत का दायरा बहुत मुख्तसर था। किसी ने बहुत पते की बात जिक्र की है, इस वक्त दुनिया के अंदर जो महंगाई है उसका बुनियादी सबब जरूरतों के दायरे का बढ़ जाना है, वरना पिछले दिनों भी लोग जिंदगी गुजारते थे, कम में चला लेते थे, अपनी चादर के मुताबिक पांव पसारते थे, लेकिन अब ज्यादा हो गया। बहरहाल ये एक जिमनी टॉपिक था। मेरे नौजवान भाइयों, मैं आपको एक हिदायत करता हूं, अल्लाह के इस घर में बैठकर मेरे रब के इस धमकी के ऊपर यकीन रखो कि मैं सूद को मिटा के रहूंगा। हरगिज आप वक्ती उभार की बुनियाद पर गलत फहमी में मत आना, खुश फहमी में मत आना कि मैं जो है बहुत तरक्की कर रहा हूं, कल तक मेरे पास कार नहीं थी, सूद के इस निजाम में पड़ने के बाद कार आ गई, हवेली आ गई, बंगले हो गए और मेरे इतने असिस्टेंट हो गए, इतने मुलाजिम मेरे मातहत काम करते हैं। ये वक्ती उबार है, रब की नाराजगी की नजर किसी चीज पर हो तो वो जले बगैर नहीं रहता, ये ब्लास्ट होगा और आनन फानन खत्म हो जाएगा। अल्लाह के वास्ते इस चीज से अपने दामन को बचाओ जितना बचा सकते हो। मेरे रब ने सूद और इंटरेस्ट के ऊपर वही धमकी इरशाद फरमाई है जो एक नरे साफ काफिर के लिए इरशाद फरमाई।
हमेशा जहन्नम में रहने की धमकी सूद पर अल्लाह ताला ने जो है इरशाद फरमाई, हालांकि कोई भी बड़े से बड़ा गुनाह हो, ये मुसलमान है तो अपना वहां का पीरियड तय करने के बाद फिर बाहर निकाला जाएगा, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि जो सूद खाता है उसके लिए हमेशा की जहन्नम। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, इसकी संगीनी से हमको वाकिफ फरमावे। मेरे भाइयों, मेरा रब मेरा बुरा नहीं चाहता, ये मेरी नादानी है कि मैं अंगारे को खिलौना समझकर उसकी तरफ आगे बढ़ रहा हूं। आपने नहीं देखा एक बच्चा अंगारे को देखकर आगे लपकता है, उसका बाप उसे रोकता है तो बच्चे को लगता है कि कितना बड़ा दुश्मन है, इन सारे खिलौने में सबसे ज्यादा चमकीला तो यह है। इस नादान और नाहंजार को कहां पता कि तेरा हाथ पड़ेगा तो तेरा हाथ नहीं वजूद जल जाएगा। तेरे बाप की ऐन शफकत है कि तू जिसे खिलौना समझता है उस सचमुच अंगारे को जो है तुझसे दूर रखना चाहता है। हमारी ऐसी ही नादानी है। इतना ज्यादा बेहतरीन पैसों की आमद का सोर्स है, फिर हमारा रब क्यों मना करता है? अरे तुम्हारी नादानी ऐसी ही है जैसे उस बच्चे की के जिसने अंगारे को हीरा और खिलौना समझा था। इसलिए हरगिज इस भ्रम में मत पड़िए, मेरा रब मुझे अगर इस्लाम जैसी नेमत देता है तो किसी दूसरे शोबे में मेरी बुराई नहीं चाहेगा, वो मेरा खालिक है। मैं जिस दिन गुनाह करता हूं उस दिन भी वो मुझको रिस्क देता है, तो इतनी वफादारी उधर से और हमारी तरफ से जफाकारी कि वो जिससे सबसे ज्यादा नाराज होता है उसी में हम लोग रचे बसे और खुपे घुसे हुए हैं। इसलिए एक चीज तो तय कर लीजिए कि हमें अपनी जिंदगी में सूद से इंटरेस्ट से बचना। दूसरे नंबर के ऊपर एक शहवत शर्मगाह की, इंसान की शर्मगाह की शहवत ऐसी है, इससे लोग जितने फितने में फंसे हैं, फिस्को फुजूर में फंसे हैं, मैं आगे बढ़कर कहूंगा कुफ्र शिर्क में गए हैं, शायद वो बायत किसी और चीज से गए। आज इस वक्त इर्तिदाद का माहौल हिंदुस्तान में जो है वो फकत खबर की हद तक नहीं है, जो लोग जाती तौर पर इसमें घुसे हुए हैं उन्हें मालूम है कि वाकियात की दुनिया में हमारी खवातीन बड़ी तादाद के अंदर जो है गैर मुस्लिमों के साथ जा रही है। ये कोई फकत हवा नहीं है, चूंकि जाती तहकीक भी की गई। अभी मैं आपको ज्यादा दूर नहीं ले जाता, तीन रोज पहले हमारे करीब की एक बस्ती के मौल साहब का फोन आया, वो कह रहे थे हमारी बस्ती में, हम लोग उलमा की एक मजलिस कायम किए हुए हैं, पहले से वो खिदमत करती है, हमारी बस्ती में 15 लड़कियां ऐसी हैं जो बिल्कुल एक कदम रखे तो कुफ्फार के हाथ में चली जाए, इतना तैयार होकर प्रिपेयर होकर बैठी है। उनकी जाती तहकीक, बहुत बड़ा गांव नहीं है, एक छोटे से कस्बे में छोटे गांव के अंदर अगर 15 बच्चियां हमारी कुफ्र की दहलीज के ऊपर खड़ी हैं तो उन शहरों का क्या हाल होगा जहां दीनियात से कोई मस नहीं है, कोई टच नहीं है। इसलिए ये जो बुराइयां आ रही हैं ये शर्मगाह के शहवत पूरा करने के रास्ते से आ रही है। बहुत सारे मर्द हजरात भी अपने दिलों के अंदर कुफ्र के लिए जमीन तैयार कर चुके हैं। अल्लाह हिफाजत फरमावे, एक आंधी अगर आवेगी किसी फितने की, बहुत से वो नौजवान जो कल तक हमारे बीच मुसलमान होकर बैठते थे, आपको फिजा छटने के बाद, गुबार छटने के बाद कुफ्फार की फहरिस्त में नजर आ सकते हैं। बहुत मेहनत की जरूरत है। और सच कहा था हमारे प्यारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मेरी उम्मत के मर्दों के लिए औरतों से बढ़कर फितना मैंने कोई नहीं छोड़ा। नौजवानों की ताकत को जेर करने और उनकी ताकत को डिवाइड करके बातिल के लिए इस्तेमाल करने में औरतों और खवातीन से ज्यादा बड़ा कोई हरबा नहीं इस्तेमाल किया गया। बहुत सोची समझी प्लानिंग के तहत हमारे नौजवानों को खींचा जा रहा है, छीना जा रहा है, उनकी ताकत को खत्म करके उनको बावजूद नौजवानी के बूढ़ा बनाया जा रहा है। मेरे भाइयों, नौजवानों, आप ठान लो, मेरे जी की चाहत के बिल्कुल खिलाफ मेरे रब के फैसलों पर, उसके हुक्म पर मैं तैयार रहूंगा। अल्लाह ताला तुमको जाये कभी नहीं करेंगे। जिसने रब का माना वो आदमी जिंदगी के किसी शोबे में जाये नहीं होता। ये क्या बेवकूफी की बात हो गई, बेअकली की बात हो गई कि वक्ती खुशियों के लिए हमने दाइमी खुशियों को आग लगा दी। यही हो रहा है मेरे भाइयों। जिन लोगों के घराने और संसार बहुत खुशहाल चल रहे थे, बाज बाहर से बाकायदा तैयार की गई खवातीन के फंदों में ये लोग फंस गए, उनकी जाल और नेट में ये लोग आ गए। तीन बच्चे मासूम, एक
खिदमत गुजार बीवी उनके संसार को आग लगाकर वक्ती तौर पर यह नौजवान इसे छोड़ के वहां चला गया। चंद दिनों में जाहिर है कि जिसकी बुनियाद ही फुसफुसी पड़ी हो तो उस पर बड़ी तामीर लंबी नहीं हो सकती, चंद ही दिनों में नतीजा आ जाता है, वो न घर का रहता है न घाट का रहता है। क्यों हमने अपनी खुशियों को वक्ती तौर पर जो है इस तरह की खुशी पाने के लिए आग लगा दी? मेरे भाइयों, सिर्फ हमारी लड़कियों को फांसने के लिए उनके लड़के नहीं हैं, हमारे नौजवानों को फांसने के लिए भी वो एक मर्तबा लड़कियों की कुर्बानी दे सकते हैं और हो रही है। एक तबका अगरचे नापसंद करे लेकिन दूसरा तबका बाकायदा इनको बिछा रहा है हमारे नौजवानों के सामने। मेरे भाइयों, किसी को अपनी दुनियावी और उखरवी दोनों जिंदगी बिगाड़नी हो तो वो ख्वातीन के फितने में फंसने की सही करे, दोनों बिगड़ जावेगी। ये आपको दुनिया में भी नहीं खुश रहने देगा और रब ताला की नाराजगी अपनी जगह एक मुस्तकिल। नौजवानों को मैं कहूंगा कि ये जो इश्क है, लव है, मोहब्बत का ये जो रास्ता खोला गया है, ये दर हकीकत नफसानियत का फितना है, नफ्स का फितना है। देखो, दुनिया में फैले हुए फितने दो किस्म के हैं, एक तो शैतान के जोर से फैले हुए फितने और दूसरे नफ्स के जोर से फैले हुए फितने। ये जो लव का फितना है ये नफसानियत की पुष्पना ही उसके पीछे बहुत ज्यादा है। आपको चाहिए कि जहां से ये खराबी आ रही है उस सरचश्मे को मजबूती से बंद कर दें। मेरे नफ्स के कहे पर मुझको नहीं चलना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद हमारे नौजवान अपने दिलो दिमाग में हमेशा रखे, तुम्हारे सारे दुश्मनों में सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारे पहलू में बैठा हुआ तुम्हारा नफ्स है। इन आदा अदूबी का माबई न जम्बई, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। हम लोग दुश्मन समझते हैं अमरीका को, जी है इस्लाम दुश्मन, बर्तानिया को, जी है यहूद नसारा हुनूद, कोई भी दुश्मन हो, लेकिन इनसे बड़ा दुश्मन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान रिसालत से हमारे अंदर बैठा हुआ हमारा नफ्स है। जो लोग लव में पड़ते हैं वो लोग नफ्स की पैरवी करते हैं। और एक बात आपको बता दूं, ये खवातीन का लव वाला जो फितना है ना, ये एक ऐसा फितना है कि उसमें एक मंजिल ऐसी आ जाती है जिसमें इंसान बेबस। नहीं देखा आपने हमारे मुआशरे में, अपनी खानदानी को दाव पर लगा दिया, अपने पैसों को दाव पर लगा दिया। एक वालिद मेरे पास एक मर्तबा आए, उन्होंने कहा मेरे खानदान में 50 साल से किसी ने जो है ये लफड़ा नहीं किया है, मेरे बेटे ने मेरी इज्जत उछाल कर इतना ज्यादा जो है लफड़ा कर डाला। वो रो रहा था बूढ़ा बाप, कुछ कर भी नहीं सकता। वो जानता था कि इसकी अगली रात जो है वो बहुत खूब जाने वाली नहीं है। इसने अपने संसार को लुटाया, गया और वापस आया, आज कहीं का नहीं है, मेरी आंखें उसको देख रही है। मेरे भाइयों, इसलिए मैं आपको कहता हूं कि लव नफ्सियात पर मबनी है, आप उसमें कदम ही मत रखो वरना फिसल कर उस मंजिल पर जो पहुंच गए, जिस जगह जाकर इंसान बेबस हो जाता है, उसे कुछ समझ में ही नहीं आता, वो डिसीजन के लायक रहता ही नहीं है और जज्बात के मातहत इतना मगलूब हो जाता है कि न रह सकता है, न कह सकता है, न सह सकता है। अल्लाह हमारी हिफाजत। और ये मैं नहीं कहता, आपको ताज्जुब भी हुआ होगा कि मैंने एक तरफ तो वो आयतें पढ़ी, वला तनकिहुल मुशरिकात हत्ता युमिन, उसी में मैंने ये भी आयत पढ़ी, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताकत लना भी, ए अल्लाह हम पर ऐसी चीजों का बोझ न डाल जिसके उठाने की हम में ताकत नहीं है। इसको आम तौर पर तो मुफस्सिर हजरात यही तफसीर करते हैं, यहूदियों पर बड़े सख्त अहकाम थे, इतने सख्त अहकाम के उनके कपड़ों के ऊपर किसी जगह नजासत लग जाती तो हम तो धो लेते हैं तो पाक हो जाता है, उनको उतना काट डालना पड़ता था उतना हिस्सा, बहुत सख्त अहकाम यहूदियों के ऊपर थे। तो इस आयत की तफसीर में आम मुफस्सिरीन तो यही कहते हैं कि अल्लाह ऐसे सख्त अहकाम यहूदियों जैसे हमारे ऊपर न ला जिसको हम बर्दाश्त भी न कर सके। लेकिन बाद मुफस्सिरों ने फरमाया है माला ताकतल बिही, माला ताकतल ना बिही का मतलब है अल्लाह हमको इश्क में मुब्तला न कर जिसको हम उठा भी न सके। इंसान बेबस हो जाता, इतना बेबस कि वो चाहने के बावजूद हाथ पैर नहीं मार सकता। देख लो आप उन नौजवानों को, मुझे तो काफी इत्तिफाकात हुए हैं, इनको समझाओ, बीवी बच्चों का हवाला दो, लेकिन मैंने तो ऐसी मिसालें देखी हैं कि 2 एक साल के बच्चे को मां देखने तैयार नहीं, अपने सगे उस बेटे को जिसने अपने पेट, जिसको उसने अपने पेट से जन्म दिया, मगर किसी के इश्क की वजह से इसको ठोकर मार रही है।
सच एक मंजर मैंने देखा, आज तक मेरे दिल पर बड़ा असर है उसका। वो खातून जो थी हमारी मुसलमान लड़की, वो किसी सिख के साथ मोहब्बत में पड़ी हुई थी। उसका 2 साल का बच्चा था, वो जाकर उसको कहता था माँ, इस तरह करता था हमारी शरीपंज के अंदर। वो माँ देखने तैयार नहीं होती। अपना वो बच्चा जिसे उसने जना, ऐसा मतलब अगर हमने ना देखा होता, कोई सुनाता होता तो शायद यकीन भी ना आता कि ऐसा भी हो सकता है। बहुत दिलदोज मंजर था। बेचारा कोशिश कर करके अपने बाप के पास चला गया, मां ने एक इल्तिफात नहीं किया उसकी जाने। ऐसे मनाजिर हैं, यही वो मकाम है, हमको बहुत खूब समझ में आता है कि ये ऐसी चीज है जिसके बारे में हमारे रब ने फरमाया कि अल्लाह उसके उठाने की मैं ताकत नहीं रखता, ऐसा इश्क मुझको दे ही मत। जिसने कदम रखा इस रास्ते के अंदर वो ऐसे मकाम पर पहुंच जाता है। फिर अल्लाह ताला ने जिसकी हलाकत तय कर ली हो उस आदमी को कौन बचा सकता है। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमावे। मेरे भाइयों, ये है इश्क का और लव का पावर, जिसको खुद कुरान कहता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैंने एक हदीस सुनाई आपको, अल हुब युमी व युसिम। हजरत उलमा जानते हैं उसका मतलब है, किसी मैं ठेठ तर्जुमा करूं तो ये कह सकता हूं, किसी के इश्क और लव में पड़ना इंसान को बहरा और अंधा बना देता है। लव ही तर्जुमा कीजिए इसका, इसलिए कि आप मुआशके का तर्जुमा करेंगे तो कोई दूसरी चीज पर फिट करने का इम्कान रहेगा। आज के लव में इंसान बहरा भी हो जाता है और अंधा भी हो जाता। यही वो फितना है जिसको हम कह सकते हैं फितियतुन फितनतुन सम्मा व अमिया, अंधा और जो है बहरा फितना। ये एक फितना कियामत से करीब आने वाला है। सच्चा उसका महमिल ये नहीं है, मगर इसी नौ का वो फितना होगा जैसे इसको कुछ समझ में नहीं आता, उस जमाने के उस आदमी को भी अपना सियाह सफेद खरा खोटा कुछ समझ में नहीं आवेगा। और मेरे भाइयों, मुआशका अल्लाह तबारक व ताला को इतना नापसंद है कि इस तरह की चीज में पड़ने वाले आदमी के लिए अल्लाह ने सजा कौन सी मुकर्रर की है। हमारे इस्लाम के अंदर कोई दूसरे को कत्ल कर डाले तो तलवार से मार दो उसको। किसास जो इस्लाम में है, तलवार से मारने कत्ल का हुक्म कुरान में, किसास जो है तलवार से मारने का है। लेकिन ये इतना ज्यादा बड़ा मुजरिम है कि कत्ल करने वाले, आग से जलाने वाले या धक्का मारकर हलाक करने वाले को तो तलवार, लेकिन इसके लिए पत्थर की संसारी, पत्थर मारकर हलाक कर देने का हुक्म वो शरीयत देती है जिस शरीयत ने इसके एक एक बदन के हिस्से की हिफाजत का सारे मोमिनों को जिम्मेदार बनाया। कल तक यही शरीयत कहती थी मुसलमान है खबरदार जो इसके बदन पर किसी ने खराश डाली। कितनी नाराज कही जाएगी शरीयत उस दिन जिस दिन इसी जिस्म को शरीयत पत्थर मारकर हलाक करने का हुक्म दे, कितना बड़ा जुर्म समझा जाएगा वो। मेरे भाइयों, क्या दुनिया ही के अंदर हमको रंगरेलियां मनाकर यहीं रह जाना है, हमारे रब को मुंह नहीं दिखाना है? पूछ लो उन लोगों से जिन्होंने इस रास्ते के अंदर कदम रख के अपने मां बाप गंवाए, भाई बहन गंवाए, मुझे माफ कीजिए अपना दीन गंवा दिया, दीन गंवा दिया अपना। योमी व युसिम का मतलब ही यह है कि उसके सामने फिर इस्लाम और कुफ्र एक खुशबू और बदबू की तमीजी खत्म हो जाती है। भले और बुरे के दरमियान में उसको कोई तमीज नहीं रहती, दूसरा कदम उसका कुफ्र में पड़ता है। जरूरत इसकी है कि हम लोग इस चीज से बचें। अपने नफ्स के ऊपर इतना ज्यादा भरोसा क्यों करते हो कि हम उसको खुदा बना लें? हमारे नफ्स को हमारे रब ने हमसे शिकायत की है कुरान करीम में, अफराई तमन इत्तखज़ इलाहहु हवा अफअंत तकूनु अलैहि वकीला। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है जिसने अपना माबूद ही अपनी नफसानी ख्वाहिशात को बना लिया, मोहम्मद तुम उनको बचा सकते हो? अरे उस रसूल को कहा जा रहा है जिसकी एक निगाह हिदायत से हजारों लोगों के दिलों के अंदर ईमान का चिराग जल सकता है। उस नबी को कहा जा रहा है तुम बेबस हो नबी, जिसने अपने माबूद अपना माबूद ही अपनी ख्वाहिशात को बना लिया। मुझे बताइए ये इश्क आखिर क्या चीज है, लव आखिर क्या चीज है? वो जो कहेगा उसको हम फॉलो करेंगे, चाहे हमारी शरीयत कुछ कहे, हमारे मां बाप कुछ कहे, हमारे हमदर्द और मुरब्बी और मुशफिक कुछ कहे। यही हाल होता नौजवानों, मत बहो मेरे भाइयों, सच तुम इस जिंदगी के काबिल भी नहीं रहोगे। और कम से कम कुछ एग्जाम्पल देखकर जो है अगर किसी को कदम रखना है तो इसके एग्जाम्पल देख लिया करो। हमारे मुआशरे में आपको दसियों मिसालें मिल जाएगी इसकी, जिन्होंने इस राह में पढ़कर अपनी दुनिया भी तबाह की और अपनी आखिरत भी तबाह की। इसके मुकाबले में अगर तुमने अपने रब के खातिर अपने जी पर पत्थर रखा
और अपने आप को उस ख्वाहिश में न बहने दिया, अल्लाह ताला तुम्हारे वजूद को खुशियों से भर देंगे इंशाअल्लाह, पूरा तुम्हारे वजूद को खुशियों से भर देंगे और दुनिया आखिरत हर जगह ऐसी कामयाबी अता फरमाएंगे कि न पूछिए बात, तुमको खुशबूदार बना देंगे, जीते जी तुम जो है तुम्हारी खुशबुओं से दूसरे मुतमत्ते हो सकेंगे। वाकयात बहुत सारे हैं जो है उनकी रोशनी में अगर मैं आपको बताऊं तो कह सकता हूं। देखिए सबसे पहला फायदा, किसी इंसान को लव की तरफ दिल खींच रहा है और उसने अल्लाह के खातिर पहली ही राह से अपने आप की कुर्बानी दे दी, नजर पड़ना यह सबसे पहला रास्ता है। जो अल्लाह ने इसीलिए नामहरमों के ऊपर नजर डालना मना कर दिया कि तुम आगे चलकर ऐसी मंजिल पर पहुंचोगे कि तुम अपने भी नहीं रहोगे। कितना अच्छा है कि मैं किसी नामहरम खातून को देखकर अपनी निगाह जो है नीची कर लूं। मेरे भाइयों ये देखोगे हुस्न का लुत्फ थोड़ी देर रहेगा लेकिन उसकी परेशानी और खलिश आपकी कई घंटों को खा जाएगी। तो कितना अच्छा है थोड़ी सी कुल्फत हुस्न से अपनी अपनी निगाहों को हटाकर नीचे देख लेना और हमेशा की कुल्फतों से महफूज हो जाना। यह कितनी अकलमंदी की बात है, यहीं से शुरू होता है निगाह से। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में यह मजमून हमको मिलता है कि जो लोग अपनी निगाह नामहरम पर पड़ जाने के मौके से अपनी निगाह हटा लेते हैं, अचानक पड़ गई, हटा ली, मेरा रब नाराज होता है, मेरे जी को खुश करना नहीं है, मेरे रब को खुश करना है, अपनी नजर को जो है मैं खुशियां नहीं दूंगा मेरे रब की नाफरमानी वाली, वो नजर हटा लेता है, अल्लाह ताला इसको ईमान की हलावत अता फरमावेंगे, ईमान की मिठास अता फरमावेंगे। मेरे भाइयों आज इसी का फुकदान है, यही नहीं है हमारे दरमियान में, सबको शिकायत है, ना नमाज में दिल लगता है, ना तस्बीहात में दिल लगता है, ना कुरान की तिलावत में, ईमान की मिठास गायब। अगर पाना है आपको तो आइए उसके रास्ते दिखाए गए हैं, किसी नामहरम पर नजर पड़ते ही अपनी नजर को चुका लो। मेरे नौजवानों आपके मैकडोनल्ड्स के बर्गरों की क्या लज्जत है, इसकी मिठास एक मर्तबा चखे देखो, उम्र भर में पूरी बस्ती पर अगर उसकी मिठास बांट दी जाए तब भी जो है मजीद बच जाए, इतनी मिठास है ईमान की। सब लोगों के जी ठंडे हो जाए, सिर्फ जुबान नहीं सबके जी ठंडे हो जाए, ईमान की मिठास वो है। फिर तुम सालेह नौजवान बनोगे, जहां बैठोगे आसपास की फिजा रोशन हो जाएगी, सब परेशानों के दिल ठंडे हो जाएंगे। काश हम में से चंद नौजवान ठान ले कि हमको अपने जज्बात जबह करके मेरे रब को खुश करना है। आइंदा से इंशाल्लाह हम लोग अपनी निगाहों की हिफाजत करेंगे। जी सबका चाहता है लेकिन लोगों ने क्या क्या कुर्बानियां दी है। एक बहुत बड़ी चीज ये भी नौजवानों के अंदर है कि ये चीज ऐसी है कि हम लोग रुक ही नहीं सकते, मोहब्बत ऐसी हो गई है कि अब पीछे आ जाना जो है ये हमारे वजूद को खत्म कर देना है। मैं पूछता हूं कि आप ही के लिए है क्या पिछले दिनों लोगों ने अपने इस जज्बे की कुर्बानी नहीं दी है। ये जो आयत करीमा मैंने सुनाई, उस आयत करीमा का पस मंजर बैकग्राउंड में आपको सुनाऊं, कुरान करीम की आयत का पहले तर्जुमा आपको सुना दूं ताकि हमारा रब क्या कहता है उसका अंदाजा हो। अल्लाह मर्दों को खिताब करके फरमाता है, नौजवानों को खिताब करके फरमाता है, वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन, जिनके दिलों में ईमान नहीं है, काफिरा औरत है, मुशरिका औरत है, उसके साथ निकाह में मत जुड़ो जब तक वो ईमान न ले आए। वो नौजवान सुने जिन्होंने अपने दिल काफिरा खातून के हाथ में दे दिए हैं, कॉलेज में यूनिवर्सिटी में अपनी सहेलियां बनाकर फ्रेंडशिप करके अपने दिल जो है उनके हाथ में दे दिए हैं, वो हमारे रब का पैगाम भी सुने, उनके साथ निकाह न रचाओ जब तक ये ईमान में दाखिल ना हो जाए, ताल्लुक ही कायम मत करो इनके साथ। वाला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिका, अगर कोई दासी होगी, दासी तो जानते हो ना हमारे घर में, अभी तो नहीं है पिछले दिनों दास दासियां गुलाम बांदियों का, अगर कोई दासी होगी ना ईमान वाली होगी वो बेहतर है इस मुशरिका आजाद खातून से। हमारा रब कहता है, मैं एग्जिट तर्जुमा कर रहा हूं, कोई मोमिना दासी है वो अच्छी है मुशरिका आजाद खातून के मुकाबले में।
फिर यह भी कहा जा रहा है वला तुनकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनू, अपनी बच्चियों अपने मातहत की जो लड़कियां हैं उनका निकाह किसी मुशरिक से मत कराओ। यह निकाह कुरान उन्वान देता है, इसमें आप लवही का जो है ये देख सकते हैं, इसलिए कि निकाह जब शरीयत गिनती नहीं तो सिवाय लव और इश्क के क्या रह जाता है उसमें। तो बच्चियों को कहा जा रहा है कि इनके लिए ऐसी फिजा हमवार न करो कि वो गैर मुस्लिमों गैर मुस्लिम लड़कों के हाथ में अपना दिल दे दें। एक गुलाम मोमिन होगा वो अच्छा होगा, ऐसे गैर मुस्लिम मुशरिक काफिर आजाद के मुकाबले में ये क्या दे सकेगा, आपको कुफर ला कर देगा। और मोमिन गुलाम है, कम से कम ईमान में तुम बाकी रहोगे। फिर हमारा रब फरमाता है औलाइक यदउन इलन नार, ये सब जहन्नम की तरफ दावत देने वाले लोग हैं। वल्लाहु यदउ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज्नि, अभी जो हमने तुम्हारे लिए गाइडलाइन बताई इसमें मैं तुमको जन्नत की तरफ बुलाता हूं और मगफिरत की तरफ बुलाता हूं। अल्लाह ताला निशानियां खोल खोल कर बयान करता है। जो लोग नसीहत पकड़ने का मूड रखते हैं उनके लिए, जिनके दिल में नसीहत पकड़ने का की नीयत ही नहीं है, उन लोगों के लिए हजारों दलील बेकार है। इस आयत करीमा का जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको बताता हूं। एक सहाबी है मरसद इब्ने अबू मरसद गनवी रजी अल्लाह ताला अन्हु। इस सहाबी का काम यह था कि मदीना हिजरत करके जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो मक्का मुकर्रमा में जो कैदी रह गए थे उनको छुड़ाने के लिए ये मक्का जाकर ले आते थे। जो भी मौका मिलता मुसलमान कैदियों को वहां से छुड़ाकर मदीना ले आया करते थे। एक मरतबा ये मरसद इब्ने अबू मरसद गनवी गए, उनको मक्का के दौरे रहाइश में एक खातून के साथ इश्क हो गया था, मोहब्बत थी, कहो लव था उनको, और वो खातून का नाम था अनाक, अनाक नाम की खातून आती खातून थी, ताइफा खातून थी, लेकिन इनके साथ इसको इश्क हो गया था। अब ये गए, बहुत मुद्दत के बाद गए थे तो उस खातून ने इनके सामने प्रपोजल रखा कि अपनी मोहब्बत का क्या, मुसलमान हो चुके थे मरसद इब्ने अबू मरसद गनवी। उस खातून ने कहा कि थोड़ा सा मैं तन्हाई में आपसे बात करना चाहती हूं, आओगे? तो इन्होंने जवाब क्या दिया, मेरे नौजवानों सुनो, हम लोग जो कहते हैं ना हम लोग आजीज हो जाते हैं उससे निकल नहीं सकते, ये भी तो आखिर बशर थे। इन्होंने कहा कि मेरे और तुम्हारे दरमियान में इस्लाम हाइल हो चुका है, दीवार आ चुकी है, अब ये चीज नहीं कर सकता मैं। तो उस खातून ने प्रपोजल रखा कि ठीक है इस्लाम निकाह को तो जो है हां कहता है तो हम निकाह कर ले कम से कम, नौजवान है अपनी महबूबा है दोनों अलग हैं एकांत तन्हाई में, लेकिन कौन सी चीज काम कर रही थी। इन्होंने कहा कि मैं निकाह के सिलसिले में भी कुछ नहीं बोल सकता जब तक मेरे शेख रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैं बातचीत ना कर लूं। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बात आई तब यह आयत उतरी, मोमिनों को कहो मुशरिका खवातीन से निकाह न करें, उनसे अब ताल्लुकात न रचाएं, मुआशका न करें। यह आयतें उस पस मंजर में उतरी है। मैं पूछता हूं क्या अबू मरसद मरसद इब्ने अबू मरसद गनवी जो हैं ये हमारी तरह बशर नहीं थे, बह जाना चाहे तो आज का नौजवान जैसे बहता है वो नहीं बह सकते थे? लेकिन नहीं, मेरे नफ्स के चौंचले बाद में मेरा रब नाराज होता है, मैंने जिस इस्लाम का और ईमान का दम भरा है उस पर मैं हर्फ नहीं आने दूंगा, मेरी नौजवानी इस्लाम की खिदमत के लिए लग सकती है, इस्लाम की बेखकनी और उखाड़ फेंकने के लिए मैं अपनी नौजवानी की एक घड़ी नहीं दे सकता। अल्लाह अकबर, क्या क्या लोग थे। और एक नहीं दसियों वाकियात ऐसे मिलते हैं जिसकी नीयत हो बड़ी आसानी से इसमें से निकल सकता है, और जिसे फंसना ही लिखा हो, मैंने कहा अल्लाह ताला ने जिसके फितने का इरादा किया हो उस आदमी को कोई नहीं बचा सकता। وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا, محمد جسکو فتنے میں ڈالنے کا میں نے ارادہ کر رکھا ہے نا تم رسول ہو کر بھی نہیں بچا سکتے اس کو, اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتا ہے۔ میرے بھائیوں ये चीज है। एक और वाकया भी किसी बुजुर्ग का लिखा है, वो भी बड़ा इबरत आमोज है, इंशाल्लाह आपके लिए जो है वो मुफीद होगा। वक्त है थोड़ा सा। एक खातून एक मर्तबा, किताबों में ये किस्सा लिखा हुआ है, एक खातून एक मर्तबा बड़ी खूबसूरत खातून थी, उसने आईने के अंदर अपना चेहरा देखा एक मर्तबा, तो उसको खुद को ये फील हुआ कि मैं जमाने की सबसे खूबसूरत औरत। उसका शौहर बैठा हुआ था तो उसने अपने शोहर को कहा कि मेरे चेहरे को देखकर
कोई ऐसा है कि फितने में न पड़े? अरे सब फितने में पड़ जा सकते हैं। तो उसके शोहर ने वक्त के एक बुजुर्ग का नाम लिया, मैं इस वक्त नाम भूल रहा हूं उनका, तो उसने कहा कि ये जो शख्स है नौजवान है ये तेरे फितने में नहीं पड़ सकता, तू अगर फितने में डाल के दिखा दे तो नाम मान लूं तेरा। उस औरत ने ठान लिया कि मैं अपने इस हुस्न के जरिए से उस नौजवान साहिब दिल को जो है फंसा के रहूंगी। चुनांचे बनी ठनी और एक मरतबा जो है वो उस नौजवान अहले दिल के पास गई। मैं बुजुर्ग इसलिए नहीं बोलता कि नौजवान के लिए बुजुर्ग का लफ्ज इस्तेमाल करने में आपको तजाद मालूम होता है। तो वो गई और उसने प्रपोजल रखा, मुझको थोड़ा सा अलोन में एकांत में आपसे बात करनी है, आ जाओ। तो गए कुछ इसलिए कि अल्लाह के नेक बंदों के पास लोग अपने दीनी मामलात लेकर भी आते हैं। वहां गए, इन्होंने कहा कि मैं आप, एक खातून ने कहा मैं फरेफ्ता हो चुकी हूं तुम पर, मुझको तुम्हारा कोई जवाब नहीं चाहिए, तुम्हारे इश्क के हां में यस में जवाब चाहिए मुझको। इन्होंने सर झुका लिया और थोड़ी देर के बाद सर झुकाकर कहा बहन ठीक है तेरे दिल में मेरा इश्क आ गया है, लेकिन तू इतना तो जानती है कि तुझे मरना है। हाँ मरना है, दुनिया मरी मैं भी मरूं, मुझे भी मरना। अच्छा हम लोग इस वक्त थोड़ा सा लुत्फ उठा लेंगे, चलो मुआशके का, कल को कब्र में मेरे रब को क्या मुंह दिखाएंगे, महशर में मेरे रब ने पूरी खिलकत के दरमियान में मुझको खड़ा करके तुझको खड़ा करके हमारा कच्चा चट्टा खोला तो हम कहां के रह जाएंगे। अच्छा जिस रब का हम खाते हैं उसी रब की हम नाफरमानी करें तो कैसा लगेगा मैं। अच्छा हमने रात को अलियाज बिल्ला जीना किया और कल को सुबह हमें जरूरत पानी की पड़ेगी तो किससे मांगेंगे, खाने की जरूरत पड़ेगी तो किससे मांगेंगे, एक ही तो रज्जाक है, एक ही तो हमारा खालिक है। अच्छा हर मोड़ पर जो हमारी मदद करता है हम उसके साथ इस तरह का मामला करें तो कैसा लगेगा। बस उन्होंने निहायत ही बलीग कलाम किया, वो खातून रोती आंखों गई, ताइब हो गई और अपने घर जाकर वक्त की नेक खातून बन गई। ये कौन था, नौजवान था लेकिन दिल अपने अल्लाह को हवाले कर चुका था। अच्छा उस खातून के बारे में लिखा इतनी नेक हो गई कि उसका शोहर बाद में कहा करता था कि इस नौजवान अहले दिल ने तो मेरी खातून को बिगाड़ के रख दिया, यानी कल तक मैं इसके हुस्न से फायदा उठाता था, दुनिया में उसके साथ बहुत बेहतर जिंदगी खुशहाली की डिंगडोंग वाली जीता था, आज वो किसी काम में साथ नहीं, हाँ हुकूक अदा करती है लेकिन हमेशा एक फिक्र सवार, मुझे मरना है, मुझे महशर में खड़ा होना है। तो वो नौजवान उसका शोहर ये कहा करता था कि मेरी बीवी को कहां मैंने भेजा, कहां मैंने नाम दे दिया, ये जो है इतना ये होकर आ गई कि आखिरत का फिक्र अब हमेशा। वो भी आखिर नौजवान थे मेरे भाइयों, हमारे नौजवानों को रब ताला की अगर मोहब्बत और प्यार पाना है तो कुछ कुर्बानी दे दो। अरे इस खातून की हैसियत क्या है, इसको दो नंबर पर रखो, रब ताला को मुकद्दम रखो। अल्लाह ताला आपको अपनी हलाल जिंदगी में ऐसी खुशियां देंगे कि मैंने बताया आप पूरी बस्ती पर बांट दो, खुशियां खत्म नहीं होगी आपकी। एक बुजुर्ग थे, मैं थोड़ा सा वाकियात की रोशनी में इसलिए आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा बहुत हो चुका है, हम जो कहते हैं ना कि हम आजीज हैं नहीं कर सकते, अरे दसियों लोगों ने किया है। एक शख्स थे, वो जब भी कहीं से गुजरते थे बहुत खुशबू आती थी उनके बदन से, बहुत ज्यादा खुशबू, हालांकि इत्र वगैरह बहुत ज्यादा पैसे ही नहीं थे कि लगाएं। किसी ने उनको पूछा कि अरे क्या बात है, बगैर इत्र के और दुनिया में हमने तो बहुत ढूंढा कहीं ऐसा इत्र नहीं मिला जो आपसे खुशबू आ रही है, तो थोड़ा सा बताओ। तो इन्होंने कहा, बहुत इसरार करने के बाद इन्होंने कहा कि देख वाकिया सुन, मैं एक मर्तबा अपनी बस्ती से गुजर रहा था, यहां बादशाह का जो महल है उस महल की खिड़की के ऊपर बादशाह की साहबजादी कंघा करते मेकअप करते खड़ी थी। ये बहुत नौजवान थे और खूबसूरत थे, ये कह रहे कि मुझ पर नजर पड़ी उस खातून की। उसने ऑर्डर किया अपनी कनीजों को, अपनी बांदियों को, इस लड़के को पकड़ के उठा लाओ। मुझे जब वो बुलाने आई मैंने पसो पेश किया लेकिन मेरा बस नहीं चला, चूंकि बादशाह के आसपास के लोग थे और कनीजें थी, मुझको पकड़ के ले गए। जब मैं ऊपर पहुंचा तो इस नौजवान बादशाह की साहबजादी ने मेरे सामने प्रपोजल रखा, मेरी ख्वाहिश तो पूरी कर। इनके दिल में अल्लाह का डर लग चुका था, ये कह रहे हैं कि मैंने कहा कि अल्लाह नाराज हो जावे, तो इसने सख्ती शुरू की। बहुत समझाकर जब मैं यह हार चुका कि अब तो मैं मेरे रब की नाफरमानी कर लूंगा,
تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ایک اچھا علاج ڈالا. اس نے میں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے جو بھی ہو, مجھ کو تھوڑا سا تقاضا ہے, میں ٹوائلٹ جا کر آتا ہوں. تو میں گیا ٹوائلٹ کے اندر اور جا کر پاخانہ کیا, اور اس پاخانے کو اپنے منہ پر اور پورے بدن کے اوپر میں نے جو ہے لگا دیا, اور باہر آیا تو میری اس حالت کو دیکھ کر وہ صاحبزادی کہنے لگی ارے تو مجنون آدمی ہے, اس کو کہاں اٹھا کر لے آئے, جو اتنی زیادہ پلیدی اور نجاست اپنے بدن پر لگاتا ہے, نکالو اس کو. چنانچہ نکال دیا گیا مجھ کو, باہر آیا, میں نے دھویا, میں رات کو سویا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور اتنی خوشی کا اظہار فرمایا کہ تو نے اپنے رب کو راضی کیا, اپنی خواہشات بھی قربان کی اور ساری چیزوں پر تو نے پانی پھیر دیا, آپ نے میرے چہرے اور بدن پر ہاتھ پھیرا, اس دن سے یہ خوشبو میرے بدن سے آ رہی ہے. یہ حالات تھے میرے بھائیوں, کاش ہمارے نوجوان بھی ایک دن ایسا کر لیں, اللہ جیتے جی تمہارے وجود کو خوشبودار کر دے گا. ضرورت ہے کہ ہم لوگ ایک مرتبہ ٹھان لیں, بہت معمولی زندگی ہے, جو لوگ اس طرح کی خواہشات میں گزارتے ہیں ان کی بھی گزر جاتی ہے, اور جو لوگ بچ بچا کے جیتے ہیں ان کی بھی گزرتی ہے. اللہ تعالیٰ حلال میں آپ کے لیے اتنا رکھ دیں گے, حرام سے آپ مستغنی ہو جائیں گے. لیکن ایک مرتبہ کوئی طلب تو دکھائے, تڑپ تو دکھائے. اور ان خواتین میں رکھا ہوا کیا ہے, خواتین میں حسن ہے, بعض نیک خاتونوں نے سبق بھی بڑے اچھے دیے ہیں دوسروں کو. چنانچہ ایک واقعہ ہے کہ ایک خاتون اسی طرح سے کسی زمانے میں خوبصورت اور نیک تھی, اس کے والد کو کہیں جانے کی ضرورت ہوئی تو اس کے والد نے سوچا کہ اس کو کہاں رکھ کر جاؤں, چونکہ اس زمانے میں لمبے لمبے اسفار ہوا کرتے تھے, تو اس نے سوچا کہ میرے محلے کے اندر یہ فلاں پادری ہے, یعنی دوسرے کتب سماویہ کے مذہب کا ایک رہنما, اس کے پاس میری بیٹی سیف رہ سکتی ہے. تو اس کے پاس رکھ کر وہ چلا گیا. اس نے پہلے تو نہ کہا کہ بھائی یہ سانپ کا بھارا میرے سر کہاں ڈال کے جا رہے ہو, میں نہیں کرتا, میرا پورا دینی وجود ختم ہو جاوے گا. بہت اصرار کرنے کے بعد اس نے کہا کہ سامنے والے گھر کے اندر جو ہے اس کو رکھ دو, میں اندر بھی نہیں جاؤں گا, کھانا باہر رکھوں گا وہ لے لے گی, کچھ بھی نہیں. اب خواتین کا فتنہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہے مردوں کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی فتنہ نہیں چھوڑا. اچھا یہ روزانہ کھانا رکھ کر آتے اور وہ لے لیتی, نہ دیکھنا ہوتا, نہ پکڑنا ہوتا, نہ کچھ ہوتا. ایک روز وہ خاتون بیمار تھی تو اس نے یہ کہا کہ بھائی آج تھوڑا سا اندر دروازہ, میرے میں اتنی بھی سکت نہیں ہے کہ میں اٹھ کر باہر سے لے سکوں. جو ہی دروازہ کھولا اس کے چہرے پر اس پادری کی نظر پڑی تو بے خود ہو گیا, یہ ایک دم سے تو جا نہیں سکتا تھا. پھر آہستہ آہستہ اس نے یہ کام شروع کیا کہ وہ جب سامنے رکھنے جاتا تو کہتے کہ بہن یہ بہت بے عزتی معلوم ہوتی ہے کہ میں بھکاری کی طرح رکھ کر جاؤں اور تم لے لو, تھوڑا سا ہاتھ دے دو تو میں جو ہے اس میں رکھ دیا کروں. پھر ہاتھ کا دیکھنا ہوا, چھونا ہوا, وہ لڑکی سمجھ گئی کہ یہ اس کی نظر بگڑی ہے, اور وہ چونکہ اچھے گھرانے کی تھی اور اس چیز میں مانتی نہیں تھی, تو اس نے ایک علاج سوچا کہ میں اس کو برابر سبق پڑھاتی ہوں. پھر تو اندر جا کے بیٹھنے لگا اور پھر چھوا چھوئی شروع ہوئی, تو اب اس نے کہا کہ میں کل سے سبق سکھاتی ہوں. اس نے جس سے دست بہت آتے ہیں, دست بہت ہوتے ہیں, ٹوائلٹ بہت ہوتی ہے, وہ دوائی لے لی اور اتنے دست ہوئے, وہ جہاں بیت الخلا تھا اس جگہ ایک تغارہ رکھے ہوئے تھی, تغارے کے اندر جا کر دست کرتی. دو تین دن میں تو اتنی لاغر و کمزور اور نہایتی چہرے پر کالاپن آ گیا, چونکہ دست بے تحاشا ہو رہے تھے. تو اب یہ پادری جو اس سے محبت کرتا تھا, یہ سامنے بولنے بھی گئی تو اس نے کہا کہ کتنی بدصورت لگتی ہے, جا تجھ سے. بس اب یہ ہے جو لوہا گرم ہو گیا تھا, اس خاتون نے کہا کہ آؤ میں تم کو بتاتی ہوں, کل تک تم کو مجھ سے محبت تھی اور آج نفرت ہو گئی ہے. جانتے ہو کل کیا چیز میرے اندر تھی اور آج کیا چیز نکل گئی جو مجھ سے نفرت کرنے لگی ہو, آؤ میں تم کو دکھاتی ہوں. وہ تغارے کے پاس لے گئی, وہاں ٹوائلٹ جو بہت بڑی مقدار میں تھا, کہا جب تک یہ میرے اندر تھی نا تب تک تم محبت کرتے تھے اور یہ نکل گئی تو آج مجھ سے نفرت, بتاؤ تم کو محبت کس سے تھی؟ یہ پاخانے سے تم کو محبت تھی. یہ چیز ہے, بہت بڑا سبق دے دیا اس نے اس بات کے اندر کہ خاتون میں وہی ہوں لیکن مجھ میں سے ایک چیز نکل گئی جس کی وجہ سے آج نفرت کر رہے ہو, وہ یہ چیز تھی. ایک خاتون کا قصہ لکھا ہے کہ بہت صالحہ اور نیک خاتون تھی, ایک مرتبہ کسی مرد کی نگاہ اس پر پڑ گئی, وہ مرد جو ہے اس کے پیچھے ہو لیا, گھر گیا,
दरवाजा खिटखिटाया, उसने कहा कि भाई कौन हो तुम अजनबी मर्द? उसने कहा मैं तुम पर फरेफ्ता हो गया हूं, मुझको इश्क हो गया है तुमसे। तो खातून समझ गई कि ये जो है पीछा छोड़ने वाला नहीं। उसने पूछा कि तुमको मेरी कौन से चीज को, कौन से उजुव को देखकर जो है मुझ पर इतनी ज्यादा मोहब्बत उभर आई है? उसने कहा तुम्हारी आंख देखकर जो है मैं रह नहीं पाया। खातून अंदर गई, अपनी दोनों आंखें निकाली और बाहर लाकर उसके सामने फेंक दी। जा अल्लाह तुझको इस चीज में बरकत ना अता करे, जिससे मोहब्बत थी ले जा, मैं अपने आप को तेरे हवाले करके अपने रब को नाराज करना नहीं चाहती। किताबों में ये किस्सा भी लिखा है। मेरे नौजवान भाइयों, आजम करो एक मरतबा, मैं आपको सच कहूंगा, अगर आपने अल्लाह के खातिर अपने लव की नाजायज मोहब्बतों की कुर्बानी दी, अल्लाह वो खुशियां आपको आपकी बीवी में अता कर देगा। और अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, ये एक मुस्तकिल दूसरा चैप्टर है जिसके लिए एक मुस्तकिल वक्त चाहिए है। अगर कोई नौजवान हराम में पड़ता है, अल्लाह की तरफ से दस्तूर है हलाल में से उसकी लज्जत खत्म कर दी जाती। एक कोटा है अल्लाह के यहां शहवत का, या तो हलाल से पुर हो या हराम से पुर हो। फिर ये नौजवान अगर किसी जगह मुंह मारता है, उसके घर में एक दूसरा चक्कर शुरू हो जाता है। अल्लाह बचाए, उस पर उसके फजल पर किसी की जागीर नहीं। दस्तूर यही है कि फिर ये यहां का भी नहीं रहता और बीवी का भी नहीं रहता। जीते जी अपनी बीवी को किसी और के साथ देखकर भी वो न कह सकता है, न सह सकता है, न रह सकता है। भाई हमने ही पहला अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारा था जिसका यह नतीजा भुगतना पड़ा। फिर सुसाइड की राह सोचती है, दुनिया भी गारत आखिरत भी गारत। मेरे नौजवानों ठान लो, मेरे रब के खातिर मेरे जज्बात की मुझे कुर्बानी देनी है, मेरे अक्ल को सिर्फ इस्लाम में चलाना है और अपनी ताकत को इस्लाम की खिदमत के लिए पेश करना है। आप अज्म करो, हमारा रब फरमाता है तुम मेरी तरफ एक कदम आओ मैं दो कदम आऊंगा, तुम चल के आओ मैं दौड़ के आऊंगा। अल्लाह आपकी तलब को हाथों हाथ उठा लेगा और एक नौजवानों की वजह से ऐसा मुआशरा कायम होगा पूरी दुनिया के अंदर, मोमिनों को बालादस्ती हासिल होगी, इस्लाम का मिशन तरक्की करेगा और आज दुश्मन जो हम पर हावी हुए जा रहे हैं उसका सिलसिला मुनकते और खत्म हो जाएगा और ऐसी पाकीजगी फैलेगी, ये रेप की कोई शक्ल इंशाअल्लाह उस मुआशरे में नजर नहीं आएगी। एक खातून हजारों किलोमीटर का तन्हा सफर करे, निगाह उठाकर उसको देखने वाला कोई नहीं होगा। एक मर्तबा ठान लीजिए, आप मुख्तसर सी इस जिंदगी में छोटी सी कुर्बानी दे दीजिए, अल्लाह यहां भी नवाजेगा और आखिरत में आपका जो एजाज होगा मैं नहीं बता सकता आपको। हम नौजवानों को एक चीज ये अज्म कर लेनी चाहिए कि मेरी जवानी अल्लाह के नाम पर मुझे कुर्बान करनी है। आप कम से कम, अभी आपके दिल में जज्बा नहीं उभर रहा हो ना, मैं आपको कहता हूं आप दो रकात रोजाना पढ़ो। अगर दो रकात नहीं पढ़ सकते ना तो ऐसे ही दो पांच मिनट बैठ जाओ और इतना अपने रब को कहो, अल्लाह तूने कितने ही नौजवानों को कबूल कर लिया, एक मेरी जवानी भी कबूल कर ले। चाहे आपका दिल साथ दे न दे, आप एक मर्तबा बोलो, जो चीज जुबान पर आती है वो एक दिन दिल में आवेगी। अरे तू रोजाना अपने रब से ये कहता है, शर्म नहीं आती? उसी रब की नाफरमानी करते हुए एक खातून के साथ, एक लड़की के साथ तन्हाई में मिलता है, ये चीज तुम्हारे ऊपर एक वॉच रखने वाली होगी। कल को फिर हिजाब आएगा, शर्म होगी और एक दिन आप गुनाह से बचकर सच्चे खादिम इस्लाम बन जाओगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबकी नौजवानी को कबूल फरमावे। मुझे बड़ी खुशी है, बहुत बड़ी तादाद के अंदर माशाल्लाह नौजवान आए हैं। अल्लाह करे मैं अपने दिल का पैगाम आपको सही तरीके पर सुना पाऊं और अल्लाह ताला इसके फवाइद से मुझे भी मुतमत्ते फरमावे और आप सब हजरात को इन फितनों से मुझे भी महफूज फरमावे और आपको भी। औरतों का फितना ऐसा है, किसी उम्र में जाकर भी इंसान मुतमईन नहीं हो सकता। एक खातून के साथ तन्हाई में कभी मत रहो, वो प्रपोजल रखे तब भी मत रहो। और तन्हाई सिर्फ रहने की नहीं है, मैसेज की ट्वीट की भी तन्हाई है, मत करो उसके साथ। अल्लाह के वास्ते ऐसा अगर कोई प्रपोजल करे अपने मासूम बच्चों को, देख लो आपके जी में तरस आ जाएगा। वरना शैतान को इस फितने पर इतना कॉन्फिडेंस है, शैतान कहता है एक मर्तबा राबिया बसरिया और हसन बसरी भी तन्हाई में मिल जाए तो मैं उनकी आंखें लड़ा दूंगा दोनों की। हालांकि सैयदुत्ताइफा इतने बड़े हैं कि सारे सूफिया के सिलसिले मिलते हैं वहां जाकर, लेकिन खवातीन का फितना ऐसा है, शैतान कहता है कि ये भी एक मरतबा तन्हाई में मिल जाएंगे तो मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं इन दोनों को भी आपस में लड़ा दूंगा। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको इस फितने की संगीनी से आगाह फरमावे और महफूज फरमावे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुख्तसर दुआ कर लीजिए।
اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما هي الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما صغائر کبائر سب کو معاف فرما اللہ کتنی بڑی تعداد نوجوانوں کی آئی ہے اللہ یہ تڑپ لے کر آئے ہوئے ہیں ان کے دلوں میں ایک چیز کی یہ چاہت تھی کہ تیرے کلام اور تیرے رسول کے کلام کی روشنی میں ہماری نوجوانی کو ہے اللہ راستے پر اور ڈسٹ بین میں ڈالتا ہوا ہم لوگ جو پا رہے ہیں اس سے حفاظت کا کوئی سامان ملے گا یا الہ العالمین بے شک تیری آیات میں تاثیر ہے تیرے رسول کے کلام میں تاثیر ہے ہمارے دلوں میں حجاب آ گیا ہے تو اس کو ختم کر کے اپنی کلام کی تاثیر سے اپنے رسول کے کلام کی تاثیر سے ہمارے قلوب کو آپ کی محبت سے بھر دے اللہ یہ دل کا برتن تو نے اس لیے نہیں دیا تھا کہ ہم دنیا کی گندی پلید اور نجس محبت سے اس کو بھریں اللہ ہم نے تو پوری دنیا کی ساری محبتوں کے لیے دل میں جگہ رکھی ایک اس رب کے لیے جگہ نہیں ہے جس رب نے ہمیں پیدا کیا اور یہ پیارا برتن دیا یا اللہ ہم نے بہت ناقدری کی دل کے اس برتن کی اللہ اس دل سے ایک ایک دنیا کی گندی محبت کو ختم فرما دیجئے تیری محبت سے ایسا بھر دیجئے کہ کوئی جگہ ہی دوسری محبت کے لیے باقی نہ رہے یا الہ العالمین آخر اسی فاسد دنیا میں تیرے بہت سے بندے ایسے بھی تو جیتے ہیں جو 24 گھنٹے کی ایک گھڑی تیری نافرمانی نہیں کرتے اور ہم ہیں کہ اتنے بہہ رہے ہیں کہ 24 گھنٹے میں ہم کو تیری فرما برداری کی گھڑی ڈھونڈنی ہو تو مشکل ہو جائے اللہ کیا زندگی ہے کیا حیات ہے اللہ ہم نے تو اپنے مقصد سے الٹی راہ میں چلنا شروع کر دی اللہ اگر تو نے ہمارا ہاتھ نہیں پکڑا تو ہم تو جہنم میں جا گریں گے اللہ ہمارے ان نوجوانوں کی نوجوانی کو بچا لے ان کے دلوں میں جذبہ پیدا فرما دے اللہ صحابہ نوجوانوں کو تو نے اٹھایا تھا پورے چہار دانگے عالم میں آج 1400 سال تک اسلام کا غلغلہ ہے اللہ اکثر ممالک دنیا میں سب سے زیادہ ممالک مسلمانوں کے ہاتھ میں آج بھی ہیں وہ انہی نوجوانوں کی قربانی کی محنت تھی اللہ ہمارے آج کے نوجوان بھی اپنے دلوں میں ایمان رکھتے ہیں جیسا بھی رکھتے ہیں گندا لیکن اللہ تو نے کم سے کم ہم کو منتخب تو کیا اپنا پاکیزہ ایمان رکھنے کے لیے اللہ ہماری ناقدری کو معاف فرما نا سپاسی کو معاف فرما اللہ بے وفائی کو معاف فرما ہم نے اپنے اس رب سے جفاکاری کی کہ جس نے ہمارے کسی مرحلے کے اوپر ہم کو تنہا نہیں رکھا اللہ آج گناہ کرنے کے بعد بھی جب ہم خوف میں آتے ہیں تو تجھے ہی پکارتے ہیں اور جب تھوڑی سی ہم کو فضا عام ملتی ہے تو ہم نافرمانی بھی تیری ہی کر گزرتے ہیں اے اللہ ہم جیسے بھی ہیں اے اللہ تیرا بننا چاہتے ہیں ہم کو بنا دیجئے ہمارے ایک ایک نوجوان کو قبول فرما لیجئے اے اللہ سب کو اے اللہ رب فرسٹ اس کے جذبے سے سرشار فرما دیجئے اے اللہ ساری چیزوں کو 2 نمبر پر رکھنے والے اور تجھے ہمیشہ مقدم رکھنے والے بنے ایسی اے اللہ توفیق عطا فرمائیے اللہ تجھ کو کتنا پیار آتا ہے اس نوجوان کے اوپر جو نوجوان اپنی نوجوانی تیرے حضور پیش کرتا ہے کہ اللہ آپ مجھے حکم دیجئے آپ کے تصرف میں میں ایسا جیسے کہ میت کو غسل دینے والے آدمی کے ہاتھ میں میت اے اللہ ہماری جوانی کو قبول فرمائیے ان میں سے کسی ہمارے نوجوان بھائی کو اللہ ضائع نہ کیجیے اللہ دشمنوں کا ہتھا بننے سے ان کی حفاظت فرمائیے اللہ دشمنوں کے سارے ہتھکنڈوں کو فیل فرما دیجئے اللہ ان کی جو خواتین ہمارے نوجوانوں کے شکار کے لیے بچھائی گئی ہیں نوجوانوں کو اس فتنے سے آگاہ اور الرٹ فرما دیجئے ہے اللہ ہماری دنیا آخرت کو سدھار دیجئے ہے اللہ ہمارے بہت سارے بھائی بہن فلسطین کے اندر ظالموں کے ظلم کا شکار ہیں ہے اللہ محض اس بنیاد پر ان پر سزائیں جاری کی جا رہی ہے ظلم کیا جا رہا ہے کہ وہ تیرے نام لیوا ہے اے اللہ دنیا میں یہی جرم ہے وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحمید اے اللہ تعالی علیم و خبیر ذات دیکھ رہی ہے اے اللہ آزمائشوں کا سلسلہ بند فرما اے اللہ قبلہ اول مسلمانوں کے ہاتھ میں عطا فرما اے قادر مطلق ذات اے وہ ذات جو سب کر سکتی ہے کوئی نہیں کر سکتا اے اللہ ان دشمنوں کی طاقتوں کی حیثیت کیا ہے تیری طاقت کے سامنے لا حول ولا قوت الا بالله طاقت تیری ہی ہے قوت تیری ہی ہے اللہ ہم تیرے سامنے ہاتھ پسارتے ہیں ہمارے ان بھائی بہنوں کی مدد فرما دیجئے ظالموں کے ہاتھوں کو ظلم سے روک لیجئے مظلومین کے حمایت فرما دیجئے جن کو ویران کیا گیا انہیں سب سے زیادہ آباد فرما دیجئے اللہ نہ ان کے سر پر گھر کی چھت ہے نہ پیٹ میں کھانا لقمہ ڈالنے کے لیے
لیے ہے، اللہ دو چار لقمے ہیں، بچے بلبلا رہے ہیں، بھوکے سو رہے ہیں، یا الہ العالمین بے شک ہمارے لیے تو بہت بڑا شرف ہے کہ تیرے نام پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، بڑی نسبت ہم کو حاصل ہے، لیکن اللہ ہم کمزور ہیں، آزمائش نہ فرما، اپنا فضل فرما دے، یا الہ العالمین قبلہ اول مسلمانوں کے ہاتھ میں عطا فرما دے، مسلمانوں کو یہ بات سجھا دے کہ اسلام کا دامن پکڑ کر ہی تمہیں عزت مل سکتی ہے، اللہ ہم نے دنیا کی در در کی ٹھوکریں کھا کر وہاں سے عزت ڈھونڈنا چاہا جبکہ تو نے اسلام کا فضل فرما کر پہلے سے ہی عزت کا سامان ہم کو عطا کر دیا تھا، اللہ ہم پر رحم فرما، ہماری نادانی کو معاف فرما، یا الہ العالمین ہماری مثال تو اس مریض جیسی ہے جو کینسر کا مریض ہو، ہاتھ میں اس کی شفا یابی کا نسخہ ہو اور لوگوں کے پاس وہ اپنی بیماری کی شفا یابی کی دوا کی بھیک مانگ رہا ہو، اللہ اتنا بڑا قرآن ہمارے پاس موجود ہے اسے آئیڈیل بنانے کی توفیق عطا فرما، اللہ جن حضرات نے پروگرام منعقد کیا اللہ ان کی نیتوں میں ان کے اجر و ثواب میں خوب خوب برکت عطا فرما، ہم سب کے لیے اس ہمارے پروگرام کو ذخیرۂ آخرت اور نجات کا ذریعہ بنا دے، اپنے تقرب اپنی نزدیکی کا ذریعہ بنا دے، اللہ ہمارے جن نوجوان بھائیوں سے اور ہم سے جو چکے پچھلے دنوں میں ہو گئی ہیں اللہ ہم تیرے حضور معافی مانگتے ہیں، اب سے نہیں کریں گے اللہ ایسا سچا پکا وعدہ کرتے ہیں، اللہ ہم نے لوگوں کو خوش کیا تجھے ناراض کیا ہماری نادانی تھی، آئندہ نہیں کریں گے عزم مصمم کرتے ہیں، اے اللہ اس دلدل سے ہم کو نکال دے، اور آئندہ کبھی خواتین کے فتنوں میں اور دوسرے فتنوں میں مبتلا نہ فرما، اے اللہ ہم سب لوگوں کو ایسے ہی محفوظ فرما جیسے اپنے نیک بندوں کی تو حفاظت فرماتا ہے، اے اللہ کٹھور کی اس پوری بستی پر اپنی رحمتیں نازل فرما، ہماری دنیا آخرت پورے کو سدھار دے، اے اللہ آس پاس کے سب علاقے والوں کے لیے یہاں کے نوجوانوں کو آئیڈیل اور نمونہ بنا، اے اللہ سب لوگ ان سے راہ پائیں، دین اسلام کی راہ پائیں، مسلم نوجوان ہو تو ایسا ان کے دلوں کے اندر یہ جذبات پیدا فرما دے، اے اللہ ہماری دنیا آخرت سب کو اے اللہ سدھار دے، اے اللہ کسی جگہ ہم کو ناکامیاب نہ فرما، ہر جگہ کامیابی کے ساتھ ہم کو نواز دے، ہندوستان کے حالات کو بہتر سے بہتر بنا، ہماری آزمائش نہ فرما، یہاں کے ایک ایک چپے کے اوپر نظام اسلامی نظام خلافت قائم فرما، اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، انت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. www.attableek.com The Reviver of Iman.